तीन चीजों में देर नहीं करना। नंबर एक, जब नमाज का वक्त आ जाए तो नमाज पढ़ने में देर नहीं करना। नमाज का वक्त आए, नमाज पढ़ने में ताखीर मत करो। हुजूर ने नमाज में देर करने से मना फरमाया, लेकिन बड़ी माजरत के साथ ये कौम पढ़ती है रसूलुल्लाह का कलिमा और चलती अपनी तबीयत पर। लोग अपनी तबीयत पर चल रहे हैं। इस वक्त तो पूरी दुनिया में जो तबाही का माहौल है, जो बर्बादी का माहौल है,